अदरक की कैंडी बनाने के लिए हमने यहाँ पे थोड़ी सी शक्कर ली है। ये 2 चम्मच शक्कर है और इसको हमें कैरेमलाइज़ करना है, यानी कि इसको पिघलाना है बिना पानी डाले। और जब ये थोड़ी सी पिघलने लगेगी तो आप देख सकते हैं ये चीनी जो है पिघल गई है। इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच अदरक का रस और इन दोनों को मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल देंगे 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच नींबू का रस। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम गैस को कर देंगे बंद और एक प्लेट में थोड़ी सी चिकनाई लगा के इसकी हम छोटी छोटी सी गोली जैसी बना लेंगे। आप देख सकते हैं इसको इस तरह से टपकाना है और जब ये ठंडी हो जाएगी तो ये कैंडी बन के रेडी हो जाएगी। तो जब भी आपको खांसी हो तो इस कैंडी को आप मुंह में रख के धीरे धीरे करके चूसें, तो धीरे धीरे करके आपकी जो खांसी है वो एकदम से चली जाएगी। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।